Assalamualaikum friends, I am मोहम्मद नईम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ दी गई बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियोस की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। ये निकाई कंपनी का एक यूनिट है और आज हम इसमें आने वाले एरर के बारे में डिस्कस करेंगे। ये आपको नज़र आ रहा है, इसमें 5 ईयर कंप्रेसर की वारंटी है और इसके ये कुछ फीचर्स आपको नज़र आ रहे होंगे। साइलेंट ऑपरेशन, नाइट मोड, एंटीबैक्टीरियल फ़िल्टर, ये इसके फीचर्स हैं, इसकी स्पेसिफिकेशंस हैं और ये निकाई कंपनी का। इसमें एक एरर आ रहा है, मैं आज आपको इसके बारे में डिस्कस करके बताऊंगा, आपको बताऊंगा कि ये एरर कैसे रिमूव करते हैं। ये मैं इसको पावर सप्लाई दे चुका हूँ, न्यूट्रल एंड फेज़ इसको प्रोवाइड कर चुका हूँ और ये इसकी LCD है। इधर से मैं इसको ऑन कर रहा हूँ, स्विच को मैंने ऑन कर दिया और देख लीजिए इसमें जो है ना वो लाइट आ चुकी है, हमारी LCD ऑन हो चुकी है और स्विंग मोटर भी आपको नज़र आ रहा है ऑन हो चुकी है, लेकिन इसका ब्लोअर जो है वो ऑन नहीं हो रहा। चलिए देखते हैं इसमें क्या एरर आ रहा है। ये देखिए इसमें E6 का एरर आ चुका है। ये E6 जो एरर है इसका जो है ना वो ब्लोअर मोटर का एरर है। तो इसकी मैंने ब्लोअर मोटर चेक की तो ब्लोअर मोटर भी ठीक है, तो इसकी जो PCB है वो फॉल्टी है। तो सेंसर्स भी मैंने दोनों चेक किए, रूम टेम्परेचर सेंसर और कॉइल टेम्परेचर सेंसर दोनों मैंने सेंसर भी चेक किए, तो ये सेंसर भी दोनों ओके हैं, टेम्परेचर के हिसाब से ओके रेजिस्टेंस बता रहे हैं। तो इसकी जो है वो PCB बोर्ड जो है वो फॉल्टी है। तो इधर UAE में जो है ना वो रिपेयरिंग तो कम ही होती है, तो इसमें मैं जो है ना वो दूसरा जो है यूनिवर्सल PCB बोर्ड लगाऊंगा, तो ये जो मसला है ये हल हो जाएगा। मैं आपको दोबारा बता देता हूँ, ये E6 का एरर जो है इसकी ब्लोअर मोटर का एरर है। तो अगर वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर, बाय बाय।